All right, so I'm Dr. Sanjay Roy, as you know, and I'm really, really thankful to the Rotary Club of Mumbai West Coast and Sanjeevani World School for conferring this national award on me. I'm truly humbled and honored, and it is a privilege to be a national award winner. And thank you so much, Seema Negi ji, and the entire team for that. And it is a wonderful way to connect with lots of people and, of course, inspire the future generation, because this will motivate them to come forward and be the future educators. And remember, educators are leaders as well. So thank you so much to the Rotary Club, Sanjeevani World School and Seema Negi ji. Thank you so much. We are truly honored. President of Rotary Club of Mumbai West Coast, and today is a big day for us because we are felicitating more than 235 educators from Pan India. They have travelled from the length and breadth of this country, and more so, for the first time, our club has given Lifetime Achievement Award to four educators who need no introduction. They have changed the world beautifully by changing the lives one day at a time. It's an honor today to be here, and शायद इससे बड़ा दिन ऐसा नहीं बोल सकती कि लाइफ में आएगा, क्योंकि आज जो हम यहाँ पर सब मिले हैं, पर्पस एक ही है. हम सब एक दूसरे से सीख रहे हैं और जितना सीखेंगे उतना आगे बढ़ेंगे. थैंक यू एवरीवन, थैंक यू सो मच फॉर दिस. थैंक यू. टोटल हमारे यहाँ पर 879 नॉमिनेशंस आए थे और उसमें से हम 215 को फेलिसिटेट कर रहे हैं. बाकी हमारे स्पीकर्स हैं और बाकी लोग हैं. थैंक यू सो मच. थैंक यू मैम. ऑलराइट, सो आई एम डॉक्टर संजय रॉय, एज यू नो, एंड आई एम रियली रियली थैंकफुल टू द रोटरी क्लब ऑफ वेस्ट ऑफ मुंबई वेस्ट कोस्ट एंड संजीवनी वर्ल्ड स्कूल फॉर कन्फरिंग दिस नेशनल अवार्ड ऑन मी. आई एम ट्रूली हम्बल्ड एंड ऑनर्ड, एंड इट इज़ a privilege to be a national award winner. And thank you so much, Seema Negi ji, and the entire team for that. And it is a wonderful way to connect with lots of people and, of course, inspire the future generation, because this will motivate them to come forward and be the future educators. And remember, educators are leaders as well. So thank you so much to the Rotary Club, Sanjeevani World School and Seema Negi ji. Thank you so much. We are truly honored. Well, I'd like to thank the Rotary team for acknowledging all the efforts and recognizing the efforts that we put in across the years. And they have been very kind, you know, that my parents are here with me today, because any support, any growth that we have, and when we achieve success, it is due to the support of our parents. So they've had me here with my parents today and acknowledged all the effort. So the event has been done beautifully, and I'd like to thank them a lot. Thank you. I'd like to thank Dr. Seema Negi for bringing me forward and for taking this moment to make this moment very, very beautiful for me. Thank you. नमस्ते, मैं मंजुला पूजा श्रॉफ हूँ, एक एजुकेटर एडुप्रेनर हूँ. आज अहमदाबाद गुजरात से आई हूँ, एंड आई वांट टू थैंक सीमा जी एंड द रोटरी क्लब ऑफ वेस्ट मुंबई फॉर हैविंग मी हियर टुडे. आज का कार्यक्रम बहुत इम्पॉर्टेंट और बहुत अहम इसलिए है क्योंकि हम नेशन बिल्डर्स, जो टीचर्स हैं, जो दिन रात मेहनत करते हैं कि हम फ्यूचर सिटीजन्स को शेप करें, स्कल्प्टर करें, उनको आज सम्मानित किया जा रहा है. और बहुत साल पहले जिन्होंने काम किया था, हु पेव्ड द पाथ, उनको भी सम्मानित किया जा रहा है. सो इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट इवेंट टुडे. टुडे आई ऑल्सो गॉट एन अपॉर्चुनिटी, जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है इंडिया का, उसके बारे में थोड़ी जिक्र की हमने, क्योंकि दिस इज़ शेपिंग द फ्यूचर ऑफ द कंट्री. और साथ ही हमने सेफ्टी इन स्टेप्स के बारे में बात किया, क्योंकि आज के जो टीनेजर्स हैं, जो कि ज़्यादातर ऑनलाइन स्पेस पे रहते हैं, चार चार पाँच पाँच घंटा बिताते हैं, वो कितना सेफ है पेरेंट्स और टीचर्स को ये नहीं मालूम होता है, क्योंकि वो लोग डिजिटली नेटिव हैं, जबकि हम लोग अभी वो स्पेस इतना नहीं समझते. तो ये बुक्स में बहुत सारे स्ट्रैटेजीज़ हैं,
उसके बारे में भी हमने बात किया। ये जो डे लॉन्ग प्रोग्राम है जो रोटरी ने ऑर्गेनाइज़ किया है उसको बहुत बहुत बधाई है। एंड आई विश कि और भी, देखिए रोटरी जितना काम करता है, मैं आई हैव ग्रोन अप बीइंग एन इंटरैक्ट पर्सन, अगर आप कंट्री को देखेंगे तो एजुकेशन और हेल्थ बहुत इम्पॉर्टेंट है और दोनों में रोटरी काम कर रहा है। सो जो फाउंडेशन है सोसाइटी का, जो सोशल फैब्रिक है सोसाइटी का, जिसके ऊपर डेवलपमेंट होती है, वो है एजुकेशन और हेल्थ, एंड बोथ ऑफ इट रोटरी इज़ डूइंग। सो माई कंग्रेचुलेशन टू रोटरी। और जो सर्विस बिफोर सेल्फ है, जो मोटो है रोटरी का, वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है आज के ज़माने में, और आज के बच्चों को तो खास करके समझाना चाहिए। थैंक यू सो मच। हाई, I'm Lena Asher. I'm the founder emeritus of Kangaroo Kids in Billabong High, and now the founder of Dreamtime Learning. And very excited to be here to receive the Lifetime Achievement Award. But what was really even more exciting is to see so many people receiving awards that have worked with me in the past, and that's possibly the greatest award I could have ever received. It's been great to be here to listen to Pearls of Wisdom by Mrs. Pinto, by Mr. Colonel Kulkarni, and it's been so great. Seema, thank you for inviting me. Thank you to the Rotary Club of Mumbai West Coast. Thank you so much for this, and you know, service before self, service above self. That's what teachers do day in and day out, is that they serve the nation, and it's a great, great initiative to have the Nation Builder Award. Thank you so much. Firstly, I'm grateful to Christ for this opportunity, this privilege. I thank Rotary West Coast, Rotary Club West Coast for this invitation, and also Dr. Negi for her kind invitation and just enabling us share our learnings through the Pearls of Wisdom segment in the program. And also thank you for the Nation Builders Award. One of the very humbling learnings for me is to be alongside stalwarts in the sector. As well as this experience has definitely caused me to appreciate the contribution of the Rotary Club to our city and our nation. And I was like I was saying earlier, in the obscurity of shadows, they continue to serve humanity. So thank you so much for your service to this nation, as well as it is a great time to be an educator. So I invite many young people out there to come and join being an educator to serve this beautiful nation called India. Thank you so much. Now, I am deeply honored to receive the Lifetime Achievement Award as part of the Nation Building Series from the Rotary Club of Mumbai West Coast. They are doing exemplary work in the field of serving humanity based on the four principles of the Rotary organization. I have served in two careers for nearly 50 years in the armed forces and in education. And both these careers rest on the premise that we will be an integral part of nation building and make a big contribution to society. I am proud once again to be here at this event. Thank you very much. नमस्कार, मेरा नाम रितेश कपूर है। मैं जम्मू से आदर्श एजुकेशन ट्रस्ट को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। आज नेशन बिल्डर अवार्ड जो रोटरी क्लब जम्मू मुंबई वेस्ट कोस्ट ने यहाँ ऑर्गेनाइज़ किया है, उस पर मैं इन सभी को मुबारकबाद देना चाहूँगा कि एक एजुकेशन लाइन से जुड़े हुए एजुकेटर्स को, टीचर्स को रिकॉग्नाइज करना, उनकी एफर्ट्स को सराहना काबिल तारीफ़ है। एजुकेशन एक ऐसी लाइन है जिसमें एक टीचर और एक जो भी इस टीचिंग लाइन में आता है, उनका कोई टाइम फिक्स नहीं होता कि उनका एक ड्यूटी आवर्स फिक्स है, बिकॉज वो सुबह से लेकर शाम तक बच्चों के फ्यूचर के लिए दे डू देयर एफर्ट्स। और उन टीचर्स को फेलिसिटेट करना, उनकी रिकॉग्निशन को आगे लाना, रिकॉग्नाइज करना सोसाइटी में, ये एक काबिले तारीफ बात है। और रोटरी क्लब का इसमें मैं इनको मुबारकबाद देना चाहूँगा। आज इस रोटरी क्लब ने जो एक फेलिसिटेशन फंक्शन किया है, ये सिर्फ फेलिसिटेशन ही नहीं था, इसमें लर्निंग प्लेटफॉर्म भी था जिसमें स्पीकर्स ने आके
टीचर्स को, एजुकेटर्स को काफ़ी अच्छी चीज़ों से रूबरू कराया है जिससे उनके बच्चों के फ्यूचर और ज़्यादा बेहतर बन सके। हाँ, तो 2012 से रोटरी लिटरेसी मिशन में काम कर रही है, और क्योंकि वो 2012 से काम कर रहे थे, हमारा ध्येय है 2025 तक पूरा भारत लिटरेट होना चाहिए 100%। वो उस ध्येय से हमने काम चालू किया। अलग अलग पांच वर्टिकल्स में हम काम कर रहे हैं, जिसको हमने टीच कहा है, TNA टीचर्स ट्रेनिंग, और आज का जो फंक्शन है वो टीचर्स को फेलिसिटेट करने का जो फंक्शन है, अवार्ड देने का फंक्शन है, वो उसके अंदर आता है। ई लर्निंग, हमने क्लोज टू 70-75,000 ई लर्निंग किट्स ऑल ओवर भारत में दिए हैं। एज एडल्ट लर्निंग, 1,00,000 से ऊपर एडल्ट हमने अब तक लिटरेट किए हैं, और NCERT के साथ हमारा सर्टिफिकेशन होता है, जो इंडिया का सर्टिफिकेशन है, वो रोटरी का और NCERT का ऐसा कॉम्बिनेशन का सर्टिफिकेट है। देन सी टीच में से सी आता है, वो चाइल्ड डेवलपमेंट, इधर जो बच्चे स्कूल छोड़ के जाते हैं उन्हें वापस लेकर स्कूल में जाते हैं, तो क्राइम रेट कम होता है, लिटरेसी रेट बढ़ता है, और उनका पर्सनल डेवलपमेंट भी काफ़ी हो जाता है एजुकेशन माध्यम से। और एक चीज़ हैप्पी स्कूल, हैप्पी स्कूल का बहुत सारे पॉइंट्स है, 8-9 पॉइंट्स है, उसमें लाइब्रेरी है या स्कूल बिल्डिंग है, रूफ उसका होना चाहिए, प्लेग्राउंड होना चाहिए, प्ले के ये होने चाहिए, बुक्स होने चाहिए, वाटर एंड सैनिटेशन में टॉयलेट्स होने चाहिए, जेंडर स्पेसिफिक टॉयलेट्स। आपको मालूम है कि यूनिसेफ का एक स्टडी है कि जिधर बच्चियों को टॉयलेट नहीं होता, ऐसे बच्चियाँ 40-40% बच्चियाँ स्ट्रीम से बाहर जाते हैं एजुकेशन से। तो ये सब ऑल दिस गर्ल्स कैन कन्विंस, वो सब अंदर आएगी तो उतना लिटरेसी बढ़ेगा, एजुकेशन बढ़ेगा, और इसके माध्यम से हम काफ़ी काम कर रहे हैं टीचिंग से। हमारा क्लब तो बहुत ही काम कर रहा है, हमारा प्रोजेक्ट रश्मि है, वो हम जो पुअर चिल्ड्रन होते हैं, गर्ल्स स्पेसिफिकली, जो SSC के बाद या 12वीं के बाद कॉलेज में नहीं जाते क्योंकि उनके पैसे नहीं है उनके पास, तो ऐसे बच्चों को 3 साल के लिए हम स्कॉलरशिप देते हैं 10,000 रुपये ईच। तो हमारा मकसद यह है कि वो 13वीं से ले 13वीं, 14वीं, 15वीं, तो ये 3 साल वो इनको पैसे देने के बाद वो ग्रेजुएट होगी तो खुद के पैर पे खड़ी रहेगी, और फिर उसका उनकी फैमिली भी उसको उनका भी उद्धार होगा। तो ये सब चीज़ें हम करते हैं। भारत जो सक्षम होना चाहिए, सुपर पावर होना चाहिए, तो एजुकेशन ये सबका होना ही चाहिए, 100% लिटरेट होना ही चाहिए। रोटरी का ये मकसद, हम सब रोटेरियंस ऑल ओवर इंडिया, वी हैव 1,50,000 रोटेरियंस, और हमारे 4,000 से 5,000 हमारे रोटरी क्लब्स हैं ऑल ओवर इंडिया। हम एजुकेशन में ये सब काम करते हैं क्योंकि हमें भारत सुपर पावर चाहिए, हमें भारत सक्षम चाहिए, हमें भारत 100% लिटरेट चाहिए। थैंक यू। माई नेम इज़ श्रेयान डागा, आई एम 20 ईयर्स ओल्ड, द फाउंडर ऑफ OLL। I was the youngest pitcher on Shark Tank India Season 2, funded by Piyush Bansal and Vinita Singh on air. And we run this company where we are teaching kids inside school skills that they will require in the real world, from how to run a business, how to invest in the stock market, how to create technology, build computers, sab kuch school ke andar, after school and in curriculum sikha rahe. So that's a little bit about me. Today we are teaching over 50,000 kids on a daily basis, and we run a show on CNBC TV 18 where kids come and pitch their business idea and we fund them with their idea. So kids 12 years old, 13 years old, 14 years old aate hain hamare paas, bolte hain ki mere paas ye business idea hai, mujhe execute karna hai. Hum unhe paisa dete hain execute karne ke liye aur unhe mentorship and guidance dete to continue this path. So in the our goal is to create 1 billion entrepreneurs jo aage jaake jobs create kare aur bahut sara paisa kamaye aur unke sapne poore kare. आपको आज के प्रोग्राम के बारे में क्या लगता है, नेशन बिल्डर अवार्ड?
I think Nation Builder Award is one of the best awards that I have been to, because here we are not only honoring every educator who is building the nation, but also it's a very, very prestigious group that's honoring it, Rotary Club, and that is a very, very big honor for everybody who has received that. Would you like to say something about Rotary Club of Mumbai West Coast? Absolutely, मैंने इनके साथ दो-तीन बार काम भी किया हुआ है. So we did a training for senior citizens on mobile. I had come to talk to everybody at the club itself. It is a fantastic club, very homely community. सब घर जैसा treatment देते हैं. So I really love the club and how it works. Rotary Club of Mumbai West Coast ने Nation Builder Award का जो प्रस्ताव किया है आयोजन, उसके बारे में आपके क्या विचार हैं? आपको क्या लगता है? नेशन बिल्ड करना एक बहुत बड़ी बात है, और ये जो जिम्मेदारी है वो टीचर्स के कंधे पे डाली जाती है. करेक्ट. अभी टीचर्स में होते हैं मैथ्स की टीचर, साइंस की टीचर, ज्योग्राफी की टीचर, और उसमें एक होता है किधर एक कोने में होता है आर्ट, जिससे हम लोग रिलेटेड है. देखो मेरी नीचे से साड़ी दिख रही है ना, तो हम लोग आर्ट से रिलेटेड है. नेशन को बिल्ड करने के लिए सबकी ज़रूरत होती है. आज जो हमारा पूरा था वो सोशल क्या बोलते हैं उसको, बुलिंग के बारे में था, तो उसमें से बच्चों को बाहर निकालने के लिए यू नीड एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ एंड आर्ट इज़ वन ऑफ देम. आर्ट इसलिए क्योंकि अगर आप मोबाइल पे टाइम नहीं दोगे आप आर्ट में, कि अगर आर्ट के बिना दुनिया रंगीन नहीं होती, स्कूल भी बिना आर्ट के रंगीन नहीं होता. स्कूल अगर आर्ट नहीं हो तो स्कूल ब्लैक एंड वाइट रहता है. तो ये नेशन बिल्डर अवार्ड में आर्ट भी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, वेयर विच प्लेस अ मेजर रोल इन फॉर द बिल्डिंग ऑफ अ चाइल्ड साइकोलॉजी, चाइल्ड का माइंड सेट, और वो जितना सोशल सर्कल पे वो घूमता है, जितना सोशल मीडिया पे जाता है, कम हो सकता है अगर वो थोड़ा बहुत टाइम और करिकुलर एक्टिविटीज़ में दे, ताकि वो जितने वो अपनी सोशल मीडिया में रहता है कम से कम घंटों तक, इवन टाइम हमें भी नहीं पता चलेगा दो दो घंटे कब आप रील देखते देखते रहते. तो नेशन बिल्डर अवार्ड आज के लिए बहुत अच्छा था, उसके कारण वी आर थैंकफुल टू रोटरी क्लब जिसने ये सोचा कि एटलीस्ट एवरी टीचर्स एडुकेटर दो साथ में आए. हाउ कैन वी कैन चेंज द सोसाइटी, आज का माइंड सेट कैसे हम बच्चों का चेंज कर सकते हैं. और रोटरी क्लब ने ये इनिशिएटिव लिया कि आर्ट को भी इसमें इंक्लूड करें, नहीं तो हमेशा ना आर्ट को एकदम. और एक बात मैं बताना चाहूँगी, जब पृथ्वी की रचना हुई थी तब मैंने आपने हमने ए बी सी डी क ख घ ये सब नहीं पढ़ा था, फर्स्ट लैंग्वेज वॉज आर्ट. सो इंक्लूडिंग आर्ट इज एन इनिशिएटिव ऑफ रोटरी क्लब एंड वी थैंक रोटरी क्लब फॉर दैट. संस्कृति आर्ट. यस सर, वी वुड लाइक टू से समथिंग अबाउट संस्कृति आर्ट एंड गोइंग फॉरवर्ड हाउ रोटरी क्लब ऑफ मुंबई वेस्ट कोस्ट एंड संस्कृति आर्ट कैन जॉइंटली मेक चेंज इन द सोसाइटी. See, today's was the full session was for cyber bullying of children. तो उसमें हम लोग क्या बोलते हैं, आर्ट में डालो, तो आर्ट करते करते आप घंटों निकाल सकते हो. जैसे आप रील को स्क्रोल करते रहते हो वैसे आर्ट में भी आप घंटों निकाल सकते हो. अगर रोटरी क्लब हमारे साथ जुड़े, हमारा एक एग्जिबिशन हॉल है बड़ा सा होटल कोहिनूर कॉन्टिनेंटल में, तो हम बच्चों को आर्ट की तरफ खींच के उनकी ड्राइंग हम लोग एग्जिबिट करते हैं. तो अगर हम लोग इसमें कुछ कोलैबोरेट करके आगे बढ़ सके तो वी वुड बी वेरी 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 हैप्पी. मैं कल्पना चौधरी रायपुर से आई हूँ. बहुत सारे अपने 52 इयर्स ऑफ माय वर्किंग, यू नो 52 साल हो चुके हैं मुझे काम करते हुए, और बहुत से बच्चे निकले, बहुत सा समय देखा, अलग अलग तरह की चीज़ें देखी जो शिक्षा के क्षेत्र में हो रही थी, जिस तरह का काम हो रहा था. लेकिन एक चीज़ पे हमेशा विश्वास था कि मार्क्स, कभी बच्चों को मार्क्स नहीं बनाते, बच्चों के अंदर जो गुण हैं जो वो सीख सकते हैं अगर हम उसको समझ लें, उस पर काम करें, तो हर एक बच्चा अपने जीवन में बहुत कुछ कर लेता है. तो इसलिए कभी भी रिजल्ट्स और मार्क्स, मेरे पर्सनली जब मैं टीचर थी तब, जब मैंने अपने 5 स्कूल सेटअप किए, 5 स्कूलों में मार्क्स को इतनी इम्पोर्टेंस नहीं है. बच्चे के अंदर
स्वभाव को, बच्चे के अंदर की गुण को ज़्यादा इम्पोर्टेंस मिलती है। और फिर उस हिसाब से मैंने देखा है, हम बच्चे जब इकट्ठा काम करते, कंपटीशन नहीं करते, कोलैबोरेशन जिसको आजकल सब कह रहे हैं, नीति में भी कहा गया है कि कोलैबोरेट करें, तो जब तक कोलैबोरेट नहीं करते, वो दूसरे का पॉइंट ऑफ व्यू लेना समझते नहीं, अपनी बात कह नहीं सकते ठीक से। तो जब वो इस तरह के माहौल में पढ़ते हैं और उसके बाद उनकी जो पर्सनालिटी निकल के आती है और उनकी जो अचीवमेंट्स होती है वो अलग ही, आज यहाँ पे बहुत से स्पीकर्स उसके बारे में बात की, और मैं सोचती हूँ कि शिक्षकों के लिए ये बहुत बड़ी चीज़ है कि हम मार्क्स से हट के बच्चों को देखना और बच्चों को इंडिविजुअली समझना शुरू करना। रोटरी का ये बहुत अच्छा प्रयास है नेशन बिल्डर्स अवार्ड का, कि जिन लोगों ने भी शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा काम किया है, किसी भी तरह का, अच्छा या बुरा या लंबा टाइम जिन्होंने किया है काम, और अपना काफ़ी महत्वपूर्ण समय जो है वो बच्चों के साथ बिताया है, बच्चों को दिया है, उनको ये लोग सम्मानित कर रहे हैं। बहुत अच्छी चीज़ है, क्योंकि शिक्षकों को बहुत अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पे सम्मानित किया जाता है, लेकिन सबसे बड़ी बात है रोटरी ऑर्गेनाइजेशन है और साथ में ये एक स्कूल है, तो ये भी शिक्षा का मंदिर ही है। तो जब हमारे जैसे हमारे कुलीग्स जिनको कहते हैं, जब वो सम्मानित करते हैं किसी भी काम के लिए, तो उसका एक उसकी जो खुशी है वो बिल्कुल अलग होती है। मैं सबको जिनको भी ये सम्मान मिला है उन सबको मैं बहुत बहुत शुभकामनाएं देती हूँ, और मैं चाहूँगी कि हम सब मिलकर के अभी भी और भी बहुत कुछ करना है, मतलब इसका कोई अंत नहीं है कि हमने ये कर लिया, नहीं किया, बहुत कुछ करना है। पता नहीं कितने साल लगेंगे, ये जो एक सपने में सोचा हुआ है कि इस तरह की शिक्षा होनी चाहिए, लिखी हुई है लेकिन हमारे व्यवहार में वो कम उतरेगी, और उससे कब बच्चों को लाभ होगा, थोड़ा समय लगेगा, लेकिन आई एम श्योर अगर एक दफ़ा सब मिल के ठान लेंगे तो ज़रूर होगा। और मैं बहुत आभारी हूँ स्कूल की भी और रोटरी वेस्ट कोस्ट की भी, कि उन्होंने ये एक पहल की है अपनी तरफ से। तो थैंक यू सो मच फॉर हैविंग इनवाइटेड मी हियर, एंड थैंक यू वेरी मच।